अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, कैसे हैं आप? आई होप कि आप सब ठीक होंगे। तो स्टूडेंट, आज हम बात करेंगे सैलाब की बिगड़ती हुई सूरत हाल, तमाम इलाकों में छुट्टी का नोटिफिकेशन जारी, तमाम तलीमी अदारे बंद। तो स्टार्ट करती हैं अपनी वीडियो को स्टार्ट करने से पहले स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि तलीमी अदारों के हवाले से जो भी लेटेस्ट अपडेट आती है आप तमाम स्टूडेंट तक उसका सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो जी स्टूडेंट, बात करेंगे सैलाब की बिगड़ती हुई सूरत हाल, तमाम तलीमी अदारे बंद करने का हंगामी फ़ैसला। इससे पहले अल्लाह पाक से दुआ है कि आप तमाम स्टूडेंट को अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखें, आमीन सुम्मा आमीन। तमाम स्टूडेंट ने कमेंट सेशन में आमीन ज़रूर लिखना है और बताना है कि आपके इलाके की सूरत हाल कैसी है। तो जी स्टूडेंट, आप यहाँ पे देख सकते हैं मुल्क भर के तमाम बड़े शहरों जिसमें लाहौर, गुजरांवाला, मुल्तान, साहिवाल, फैसलाबाद डिवीज़न में हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है। सैलाब की बिगड़ती हुई सूरत हाल को पेश नज़र रखते हुए मुल्क के बड़े शहरों में हंगामी अलर्ट जारी कर दिया गया है, जो कि आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। इसी तरीके से स्टूडेंट ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी अपने तमाम स्टूडेंट के साथ शेयर कर रहे हैं, जो कि ऑफिस ऑफ द डिप्टी कमिश्नर गुजरात की जानिब से जारी किया गया है कि तमाम गुजरात के अजला के प्राइवेट और पब्लिक स्कूल्स, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ को 27 अगस्त यानी आज के दिन बंद करने का फैसला किया गया है। आज के दिन यानी बरोज़ बुध वाले दिन तमाम तलीमी सरगर्मियों को बंद किया जाएगा, मुअत्तल कर दी गई है। हंगामी सूरत हाल को पेश नज़र रखते हुए मज़ीद इलाकों से स्टूडेंट जैसे ही लेटेस्ट अपडेट आती है एजुकेशन के हवाले से, वो भी अपने तमाम स्टूडेंट के साथ इसी चैनल के थ्रू शेयर करेंगे। अल्लाह पाक से दुआ है कि आप तमाम स्टूडेंट्स को अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखें, आमीन सुम्मा आमीन। तमाम स्टूडेंट ने कमेंट सेशन में आमीन ज़रूर लिखना है। मज़ीद ऐसी लेटेस्ट अपडेट्स को जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो इंशाल्लाह मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।